क्या कभी सोचा है कि दुनिया में हिचकी का सबसे लंबा केस कौन सा है? तैयार हो जाओ हैरान होने के लिए। मिलिए चार्ल्स ऑन्सबॉर्न से, वो इंसान जिसे 1922 से लेकर 1990 तक लगातार हिचकियां आती रहीं। ये 437 मिलियन से ज्यादा हिचकियां हैं। उन्होंने सब कुछ ट्राई किया, अपनी सांस रोकी, उल्टा पानी पिया, लेकिन कुछ काम नहीं आया। कमाल की बात यह है कि वो फिर भी एक नॉर्मल जिंदगी जी पाए, परिवार पाला और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में एक लेजेंड बन गए। तो अगली बार जब आपको हिचकी आए, बस याद रखना, ये और भी बुरा हो सकता था।